बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 अगस्त 2025 का दिन है और दोपहर के 2 बजने वाले हैं। तमाम दरियाओं और मौसम के हाल से आपको अपडेट कर देता हूँ। आपसे गुजारिश ये है कि मेरे इस यूट्यूब चैनल चश्मे साकी पर जो नए दोस्त सुबह में इसको सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया जो कर चुके हैं उनका भी शुक्रिया और न्यू सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। अच्छा, FFD की जानिब से कुछ और फ्लड वार्निंग, फ्लड अलर्ट्स जारी हुए हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि निचले से दरमियाने दर्जे का सैलाब जो है वो सतलुज में बन सकता है अगले फ्यू डेज़ में, चंद दिनों में। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाब जो है वो दरिया चनाब में, दरिया जेहलम में बन सकता है 17 से 19 अगस्त के दरमियान। और इसके अलावा उन्होंने काबुल की भी बात की है कि उसमें भी दरमियाने से ऊंचे दर्जे का इसी डेट को सैलाब बन सकता है। बाकी सिंध के आप स्ट्रीम में दरमियाने दर्जे का सैलाब है और डाउन स्ट्रीम में भी दरमियाने दर्जे का सैलाब है और ऊंचे दर्जे के करीब तर पहुंचा हुआ है। और बाकी मौसम के वाले से ये खबर कि 17 यानी कल रात को पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ इलाकों में ताकतवर बारिशी स्पेल दाखिल होगा और जो फिर 22-23 तक बारिश बरसाएगा। अब कुछ इतलात ये हैं, मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल्स बता रहे हैं कि 23 अगस्त तक जो कह रहे थे वो कह रहे हैं कि अब शायद 30 अगस्त तक पैचेस की सूरत में ये बारिशों के सिलसिले चले जाएँ। तो बहरहाल अगले जो कमिंग 2 वीक्स है या आने वाले जो 2 हफ्ते हैं उसमें शदीद किस्म की तुर्कियानी हो सकती है, अर्बन फ्लडिंग हो सकती है, फ्लैश फ्लडिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान और साथ क्लाउड बस्ट भी हो सकता है। और ख़ासकर जो बलाई इलाकों के लोग हैं या जो शुमाली इलाका जात के लोग हैं वो इस हवाले से एहतियात करें, क्योंकि जो कल खैबर पख्तूनख्वा में हुआ वो दिल दहलाने वाले मनाजिर थे। और अब तो वो बताया जा रहा है कि 300 से ज़्यादा 337 के करीब जो है वो अमवात हो चुकी हैं, लोग जहाँ बहक हुए हैं और बहुत बड़ी तादाद है जिसमें बुनीर और दीगर बहुत सारे इलाकों की है। वो एक डिटेल लिखी हुई थी, अब उसको क्या मैं जिक्र करूँ कि फ़लाँ बुनीर में इतने 100 जहाँ बहक हुए फ़लाँ, तो दिल दुखता है और मनाजिर भी देख कर। तो आइंदा की सूरत हाल फिर से वही बता रहे हैं, PDM पंजाब ने भी बताया था कि क्लाउड बस्ट हो सकता है। क्योंकि मैं आखिरी बात करके डाटा बताता हूँ, वो ये है कि जब हम उसके मॉडल्स को जाके देखते हैं ना कि एक्यूमुलेटेड टोटल प्रीसिपिटेशन, उसमें जो जमा ज़ख़ीरा या जो उसमें बादलों का जो मूवमेंट दिखाई जाती है, जिसमें दिखाया जाता है कि एक्यूमुलेटेड कितना मतलब पानी, तो उसमें ऑरेंज अलर्ट, रेड अलर्ट होता है, येलो अलर्ट होता है और वो सारा उसी एरियाज़ में दिख रहा है। और जिस तरह से भाई अभी ये जो बारिशी स्पेल बरसे हैं ये तो उनके उसमें थे ही नहीं। अब जो पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने बताया था वो कब से बता रहे हैं जी, 18 से 22 सभी बता रहे हैं। तो 15 को इस कदर बारिश होगी। आज़ाद कश्मीर वो आप स्ट्रीम मंगला डैम की खासा उसमें लेवल बुलंद हुआ, चनाब में भी 2-3 छोटे छोटे सैलाबी रेले इस दौरान आ गए। और इसके अलावा जो इंडस सिंध का तरबेला डैम के आप स्ट्रीम है, या कल जो खैबर पख्तूनख्वा में हुआ, या काबुल दरिया भी फर गया, ऊंचे दर्जे के सैलाब पर चला गया, या दरिया सवात चला गया, तो सूरत हाल पहले से बन गई। अब जो असल बारिश से पहले आप थोड़ा इमेजिन करें, तसव्वुर करें कि अगर वो इसी तरह की बारिशें हो गई तो फिर कहाँ पे लेवल जाएगा, जब आपका तरबेला डैम सिर्फ 2 फुट रह गया। अब 2 फुट में कितना पानी स्टोर करेंगे, तो ये एक बहुत बड़ा डेंजरस जो है सूरत हाल बनने जा रही है। अब देखो आगे चलकर क्या बनता है, मैं डाटा बता देता हूँ। हाँ, भाखड़ा डैम का भी मैं जल्दी में नहीं देख पाया, उसका लेवल तो अब मेरे ख्याल में 1660 तक पहुँच चुका होगा गालबन। अब या तो देख लेता। अच्छा, पोंग डैम में आप स्ट्रीम जो है वो 1 लाख से कुछ ज़्यादा थी, अब थोड़ा 1 लाख से कम हो चुकी है और डाउन स्ट्रीम वही 55-60 हज़ार क्यूसेक के करीब है। अलबत्ता हरीके बराज पर जो अप स्ट्रीम है वो भी 1 लाख से ज़्यादा है, डाउन स्ट्रीम 86 हज़ार क्यूसेक है। और हो सकता है अगले चंद घंटों में शाम तक या सुबह तक जो है ये 80 हज़ार को क्रॉस कर जाए। 80 हज़ार से जब ज़्यादा होगा तो ये दरमियाने दर्जे का सैलाब बनेगा। और आइंदा चंद दिन FFD ने कहा इसी तरह की सूरत हाल रहेगी और वैसे भी रहेगी, क्योंकि जिस तरह से लग रहा है कि अभी आप स्ट्रीम भी बढ़ रहा है दोनों डैम्स का और डाउन स्ट्रीम भी मुसलसल थोड़ा बहुत बढ़ा रहे हैं, तो ये सूरत हाल। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 67,255, सुलेमान की पर 47,635। अच्छा, अगले 72 घंटे NDMA ने कहा था कि हाई अलर्ट अगले 72 घंटों में सैलाबों के हवाले से भी और शदीद किस्म की बारिश और तुग़यानी नदी नालों में अर्बन फ्लडिंग, लैंड स्लाइडिंग और क्लाउड बस्ट के भी इम्कानात हैं। तो ये सूरत हाल उन्होंने बताई थी हमारे इदारे NDMA ने, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। जसर पर 14,630, शादरा पर 18,365, बल्लोकी पर 28,000, 20 सदनाई बराज पर 8,515,
दरिया चनाब में मराला पर 81,000, खानकी पर 72,000, कादराबाद पर 87,000, त्रिमुबराज पर 65,000, पंजनद पर 19,000, मंगला डैम से 8,000 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है, रसूलपुर से खराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध में स्कर्दू 2,12,000, प्रताप बरी 2,97,000, बिशाम 3,77,000, तबेला डैम से 3,70,000 छोड़ा जा रहा है। काबुल दरिया में 96,300 क्यूसेक, कालाबाग पर 4,26,415, चश्मा पर 4,18,685, ये सारा दरमियाना दर्जे का सैलाब। तौसा पर 3,67,750, गुड्डू पर 2,30,000, सक्खर पर 1,38,000 और कोटरी पर 58,242 क्यूसेक। तो मिलते हैं नई अपडेट में, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।